हाइव है। ये एक यूनिक तरीके से इसका जो घर बना हुआ है, इसमें जो कैविटी देख सकते हैं, ये कैविटी जो है एकदम यूनिफॉर्म में है और ये हेक्सागोनल टाइप में है। और इसमें जो आप देख सकते हैं छोटे छोटे चीज़ें जो है ना, ये एकदम सटीक हेक्सागोनल्स है। और बीच बीच में कहीं कहीं आप देख सकते हो कि एग ले होता है, इसमें बच्चे भी होते हैं। और ये छोटे छोटे जो हैं, ये कैविटी जो है इसमें बच्चे हैं और जो कभी बच्चे बन जाएंगे और ये बाद में वो ड्रोन या मधुमक्खी के रूप में बाहर आ जाएंगे। अब कुछ भी पहन के मत जाइए और अंगूठी तक भी ओके, उसका बच्चा जो कर दे।